हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग। आपका स्वागत है टेक्निकल वर्ल्ड में। तो आज हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं एक स्प्रे बॉटल जो कि मैंने सिर्फ 350 रुपीज़ में अमेज़ॉन से परचेज़ की है। आप भी इसे ख़रीद सकते हैं। इस बॉटल का यूज़ आप गार्डनिंग के लिए कर सकते हैं या फिर बाइक वॉश के लिए कर सकते हैं। इस प्राइस रेंज के अंदर आपको ये बॉटल बहुत बेहतरीन क्वालिटी की मिल जाती है। लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब